यूट्यूब फैमिली, आप सब कैसे हैं? यकीनन आप सब ठीक होंगे। आज मैं आपके साथ सीढ़ी लैस शेयरिंग करूँगी जो गुम सिलाई में है गाइस। तो सबसे पहले हम गाइस ये अटैच करेंगे जो स्लीव्स हैं, स्लीव्स के साथ अटैच करेंगे गाइस। फिर ये सा नीचे सा हमने ये कपड़ा अटैच करना है इसके साथ, इसको इसके साथ ज्वाइंट करेंगे गाइस। तो हमने इसको इसके साथ ज्वाइंट कर लेना गाइस। तो फिर हम नीचे सा बॉर्डर पे ये वाली सी लेस है इसको ज्वाइंट करेंगे गाइस। तो अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगती है तो ज़रूर सब्सक्राइब करें। चलें गाइस, अब हम इसको स्टिच करते हैं। तो गाइस ये देखें, ये सी है सीढ़ी लैस, यहाँ पे हम ज्वाइंट करेंगे गाइस। तो आपने इसका सीधा और उल्टा देख लेना गाइस। जो शाइनिंग वाला पार्ट होगा वो सीधा होगा। तो गाइस इसको आपने इसके साथ ऐसे अटैच करना है गाइस। और गाइस ये देखें, यहाँ इसको आपने इसके साथ गाइस अटैच करना है, ठीक है। ये देखें, इसको इसके साथ अटैच करना है, यहाँ से आपने स्टिच लगाते हैं गाइस। ये देख सकते हैं। ये देखें, आपने ऐसे अटैच करते जाना, स्टिच लगाते जाना। ऐसे गाइस ओवरऑल आपने स्टिच लगाते जाना है गाइस। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगती है तो ज़रूर सब्सक्राइब करें। ये देखिए, हमने अटैच कर लिया गाइस। तो गाइस यहाँ से हम अब रिमूव कर देंगे। ये देखिए कितनी खूबसूरत लग के रेडी हो गया, बहुत नीटनेस के साथ और गुम सिलाई में गाइस लगी है। तो गाइस अब हम यहाँ से भी अटैच कर लेंगे गाइस। अब हम यहाँ से भी अटैच कर लेंगे। गाइस ये देखिए, ये वाला सा पीस है गाइस, ये वाला जो पीस है इसको हम इसके साथ अटैच करेंगे। ये देखिए, इसको इसके साथ अटैच करेंगे गाइस। ये देखिए ऐसे। तो गाइस हमने यहाँ से स्टिच पकड़नी है। ये देखिए गाइस, हम यहाँ से इसको स्टिच कर देंगे, ठीक है। ये देखिए, ये वाला कोना इसको आपने ज्वाइंट करना है। तो गाइस यहाँ पे आपने सिलाई लगा देनी है। ये देखिए, ऐसे आपने सिलाई लगाते जाना गाइस। ये देख सकते हैं, मैं आपके सामने कर रही हूँ गाइस। ये देख सकते हैं। गाइस अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगती है तो ज़रूर सब्सक्राइब करें। और अपना फीडबैक भी लाजमी दें। कि आपको हमारी वीडियो कैसी लगी। गाइस ये देखिए कितनी खूबसूरत लग के रेडी हुई है। बहुत इजी है गाइस। जो बिगिनर्स है, जैसे मैंने ट्रिक बताया वैसे इसको फॉलो करेंगे तो गाइस आपकी जो सी सीढ़ी लैस है बहुत नफासत के साथ और बड़ी खूबसूरत लगेगी गाइस। ये देखिए, हमने यहाँ से इसको रेडी किया है ना। तो गाइस अब ये देखिए, हमारी ये तो बन के रेडी हो गई है, ठीक है। ये बहुत नफासत के है, लेकिन गाइस ये जो सी चीज़ है ना, ये बाहर से बुरी लगती है। जब हम इसको वॉश करते हैं, जो से धागे होते हैं ना सारे निकल आते हैं, तो कपड़ा बहुत गंदा सा लगता है। तो गाइस इसको हम गुम सिलाई के अकॉर्डिंग हम स्टिच करेंगे गाइस। तो मैं आपको ट्रिक बताती हूँ गाइस। ये देखें, ये जो सा ना इसको आपने टर्न कर देना है,
ठीक है। इसको आपने टर्न करके, ये जोन सा कपड़ा है ना, आपने 2.2 इंच का एंड 4 इंच का, जितना आपको मुनासिब लगे आपने ये कपड़ा ले लेना। इसको आपने इसके साथ ज्वाइंट करना है, ठीक है। ये देखिए, इसको इसके साथ ज्वाइंट करना है गाइस। तो जब ज्वाइंट कर लेंगे तो गाइस यहाँ पे आपने सारी सिलाई लगाते जाना। तो गाइस अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगती है तो ज़रूर सब्सक्राइब करें और अपना फीडबैक भी लाजमी दें और अपनी दुआओं में ज़रूर याद रखें गाइस। तो ये देखें, ऐसे ही आपने ज्वाइंट करते जाना गाइस। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगती है तो ज़रूर सब्सक्राइब करें और अपना फीडबैक भी लाजमी दें। जब आप स्टिच लगाएं कपड़े को आपने बहुत कस के पकड़ना है कि बिल्कुल नीटनेस के साथ आए। तो गाइस ये आप देख सकते हैं, इसको आपने टर्न कर देना है, ठीक है। और यहाँ से आपने, ठीक है, स्टिच कर देना, जो तरपाई कर लेनी है। अब इधर से भी आपने ऐसे ही कपड़ा अटैच कर लेना गाइस, ठीक है। ये मैं आपको करके दिखाती हूँ। ये देखिए, यहाँ से भी इसको टर्न करना और ये कपड़ा यहाँ पे अटैच कर देना गाइस। तो यहाँ पे भी हम ऐसे एक स्टिच लगा लेंगे, सिलाई लगा लेंगे गाइस। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगती है तो ज़रूर सब्सक्राइब करें, क्योंकि गाइस हमें आपके सपोर्ट की बहुत ज़रूरत है। और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें, कमेंट करें और अपना प्यार ज़रूर दिखाएं गाइस। तो ये देखिए, इस कपड़े को भी हमने अटैच कर देना, स्टिचिंग कर देना। गाइस ये देखिए, स्टिचिंग हो गई है। ये देखिए गाइस, ये देखिए यहाँ से भी कितनी खूबसूरती से बैक से गाइस, ये कितनी नफासत के साथ गुम सिलाई मिला के रेडी हो गई है गाइस। तो ये इसका बैक है, ये देख सकते हैं आप, ये इसका बैक है। तो ये भी कवर हो गया गाइस। तो आपने यहाँ से इसको ऐसे तरपाई कर लेना गाइस, ठीक है, तरपाई कर लेना गाइस। इसको आपने सारा तरपाई कर लेना, जस्ट स्टिच कर लेना गाइस। तो ये बहुत खूबसूरत डिज़ाइन बन के रेडी हो गया। ये देखिए कितनी खूबसूरती से, कितनी गुम सिलाई में हमारी सीढ़ी लैस लग के गाइस रेडी हो गई है गाइस। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगती है तो ज़रूर लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, कमेंट करें। थैंक यू फॉर वॉचिंग। खुदा हाफिज़। अगली वीडियो में आपको ज़रूर मिलेंगे। थैंक यू। खुदा हाफिज़। गाइस ये देखें, ये हमने कपड़ा यहाँ पे और यहाँ पे अटैच किया था, हमने इसको ऐसे ओपन कर लेना गाइस। ओपन करके इसको यहाँ से हमने आयरन की हेल्प से, ठीक है, बिल्कुल आयरन कर लेना कि कपड़ा हमारा बहुत नीटनेस के साथ, नफास के
है गाइस। तो बाद में आपने इसको ऐसे यहाँ से, ठीक है, और यहाँ से गाइस आपने ऐसे गाइस फोल्ड कर दिया, ठीक है। तो गाइस ये देखिए कितना खूबसूरत बन के रेडी। ये बैक है, ठीक है गाइस, ये बैक है। तो ये देखिए कितनी खूबसूरत बन के रेडी हुई है। और ये गाइस ये फ्रंट है, ठीक है, ये फ्रंट है। और गाइस ये बैक है। कितनी खूबसूरती से गाइस गुम सिलाई में बन के रेडी हुई है गाइस। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगती है तो ज़रूर लाइक करें। थैंक यू।